हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल। आज हम बात करने वाले हैं एक समस्या, बड़ी गंभीर समस्या है जिनके साथ हो जाती है, काफ़ी परेशान रहते हैं, जिसको बोलते हैं बर्पिंग। बर्पिंग मतलब बार बार डकारें आना। आपकी डकारें मतलब ऐसी होती हैं कि आप परेशान हो जाते हैं, डकारें बंद ही नहीं हो रही होती हैं। और ये समस्या सबसे ज़्यादा ख़राब आपकी स्थिति कर देती है तब जब आपने खाना खाया और उसके आधे से 1 घंटे के अंदर आपको डकारें आनी शुरू होती हैं और डकारें बंद ही नहीं होती हैं और आप परेशान हो जाते हैं कि मेरी डकार कैसे बंद हो, या पूरी तरीके से एक डकार बड़ी सी आ जाए और मेरा ये चीज़ें प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाए। आप कहीं पे बाहर गए हैं, पार्टी में गए हैं, फंक्शन में गए हैं, आप कहीं मीटिंग में बैठे हैं, लेकिन आपकी डकारें बंद ही नहीं हो रही होती हैं। उस कंडीशन में आपने एक मेडिसिन यूज़ करनी है, कार्बोवेज 30। इसको लगातार यूज़ करना है कुछ टाइम के लिए। दिन में 3 बार 4-4 बूंद लीजिएगा और ये आपकी समस्या पूरी तरीके से हल हो जाएगी, आपको इससे निजात मिल जाएगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।